एकदम देख रहे हो, ये होते हैं नेचुरल झरने। चेक करो भेजूबलो, ये भी चेक करो, एनी टाइम एनी प्लेस। भेजूबलो, ये हम पहुंच चुके हैं यहाँ झरने पे। अभी यहाँ से कम अभी और होगा 10 किलोमीटर और होगा जॉर्ज एवरेस्ट, और हम जाके रहेंगे। और बारिश चल रही है दबा के।